चंदन यादव सर, आप कहां पर हैं? आपका फोन बहुत ही देर से बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए और उनसे बात कर लीजिए। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। चंदन यादव जी, प्लीज पिकअप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे।